Now, this has shocked the entire country. The deaths that have occurred due to the cough syrup, and in the latest, the death toll has risen to 20. Now, in Madhya Pradesh, remember, several children had died after they allegedly consumed a contaminated cough syrup, and now the death toll in the case has risen to 20. As many as 20 children have lost their lives due to the deadly cough syrup. The Madhya Pradesh Deputy Chief Minister has also informed that 2 children who were undergoing treatment for kidney failure have died in the past 24 hours. My colleague Makrand is joining us on the broadcast with the details. And Makrand, this is extremely heart-wrenching, the details of the children in the Madhya Pradesh hospital. There were many who were critical, so the death toll continues to rise. What are the details? जी बिल्कुल, डेथ टोल जो है वो 20 पहुंच चुका है और अभी तक 20 बच्चों की मौत हो चुकी है, जबकि 5 से 6 बच्चे अभी भी जिंदगी और मौत से जूझ रहे हैं, क्योंकि अभी वो वेंटिलेटर पर हैं। नागपुर और छिंदवाड़ा के अलग अलग अस्पतालों में भर्ती हैं, तो डेथ टोल और भी बढ़ सकता है। कफ सिरप पीने से इन तमाम बच्चों की किडनी फेल हुई, जिसके बाद इन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया और अब एक एक करके इनकी मौत हो रही है। इस पूरे मामले में सरकार एक्शन ले रही है। कल भी मुख्यमंत्री से जब बात की गई तो उन्होंने कहा कि हमने संवेदनशीलता के साथ एक एक घर जाकर परिजनों से मुलाकात की है और उन्हें सांत्वना दी है। जहां पर भी इस तरह की लापरवाही पाई जाएगी वहां पर कार्रवाई की जाएगी। कई जगह पर छापेमारी कार्रवाई भी हुई है और कफ सिरप बनाने वाले कुछ प्रतिष्ठानों पर भी कार्रवाई हुई है, कुछ फैक्ट्रीज पर भी रेड की गई है जहां पर अमानक कफ सिरप मिला है। जिस कफ सिरप की बात हो रही है उस कफ सिरप को बनाने वाली कंपनी चेन्नई की थी और चेन्नई में जिस तरह से अमानक रूप से इस कफ सिरप को बनाया जा रहा था, जाहिर सी बात है कि बहुत बड़ी लापरवाही थी कि केमिकल जो डाला गया वो इंडस्ट्रियल केमिकल था, ना कि एडिबल केमिकल था। तो ये पूरा मामला अब सरकार काफी गंभीरता से ले रही है। फिलहाल एक्शन की बात हो रही है, लेकिन 20 बच्चे अभी तक मौत के मुंह में समा चुके हैं। 20 बच्चों की अब तक मौत हो चुकी है। जी Okay, all right. Extremely tragic. There are some, at least 5 children who remain in a critical condition. So there are fears that the death toll could rise as well, as a crackdown also continues on the deadly cough syrup. Makrand, thank you for joining us with those details. With that, we have more breaking updates now coming in. An encounter